अरे बाप रे, मेरे घर के दरवाजे पर इतना बड़ा बड़ा चॉकलेट किसने रख दिया। चलो यार खा के देखता हूँ। अरे लगता है ये बॉम्ब है, ये तो चॉकलेट है ही नहीं। चलो जल्दी से फेंक के देखता हूँ। दोस्तों देखना अभी कैसे फटेगा। अरे बाप रे, ये तो साला फटा ही नहीं, इसके अंदर कुछ गड़बड़ी है। चलो जल्दी से दुकान चलता हूँ। अरे दुकान वाली सुनती हो, देखो ये वाला चॉकलेट मैं आपकी दुकान से लेके गया था, लेकिन ये बॉम्ब जैसा दिखता है, लेकिन चॉकलेट भी नहीं है। अरे चॉकलेट ही है, तुम्हें खाना नहीं आता है। लाओ मैं तुझे चेक करके दिखाता हूँ। हाँ ये लो दोस्तों, अभी देखना जल्दी से इसके अंदर मैं आग लगा देता हूँ, उसके बाद ये जल जाएगा, उसके बाद इसके अंदर से चॉकलेट निकलेगा। अच्छा ऐसा है क्या? चलो जल्दी से इसके अंदर चॉकलेट निकाल के दिखाओ ना। अब इसके अंदर से चॉकलेट निकलेगा कैसे? अच्छा एक काम करो, तुम इसके बदले ये वाला ले लो, और ये वाला खाने में बहुत ही बढ़िया लगेगा। अच्छा ठीक है, मैं ये वाला लेके चला जाता हूँ। अरे कैमरी पैसे भी देने पड़ेंगे, पैसे भी नहीं दिया और मुझे बेवकूफ बना के भी चला गया। अब दोस्तों मैं क्या करूँ? दोस्तों आप लोग वीडियो लाइक करना। चलो जल्दी से यार ये वाला चॉकलेट खाता हूँ, बढ़िया बढ़िया है।